बहुत ही इंटरेस्टिंग बायोलॉजिकल फैक्ट्स लेके आया हूँ आपके सामने में। तो वो है कि 45% मेन और 25% वुमेन ये जो है रेगुलर क्या करते हैं, स्नोरिंग करते हैं, खर्राटा लेते हैं। क्योंकि सिर्फ हमारे दिमाग में ये है कि सिर्फ मोटे लोग ही खर्राटा लेते हैं, ऐसा नहीं है। 45% मेन और 25% वुमेन जो है वो रेगुलर स्नोरिंग करते हैं, खर्राटा लेते हैं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें।